जडेसाब मुस्लिम कब्रस्तान सेवा समिती फायनल फ्लॅट क्रमांक बारा रविवार पेठ अक्कलगड रोड सोलापूर यांच्या वतीने शबेबरात म्हणजेच मोठी निमित्त संपूर्ण स्मशानभूमीत एकशे तीस फोकस सत्तर ट्यूबलाईट सव्वीस सीट बसवण्यात आले आहे जेणेकरून उद्या शबेबरात निमित्त सोलापूर शहरातील पन्नास ते साठ हजार मुस्लिम बांधव कब्रस्तान मध्ये येऊन जियारत करतील असे जडेसाब मुस्लिम कब्रस्तान सेवा समितीचे अध्यक्ष व सेक्रेटरी यांनी माध्यमाशी बोलताना माहिती दिली मैं शेख जडे साहब मुस्लिम कब्रस्तान सेक्रटरी कल जुमेरात तेरह फरवरी 2025 को हर साल के मुताबिक इस इस साल भी शबे बारात बड़े ज़ोरों से यानी कि यहाँ पर इस मुस्लिम कब्रस्तान में पूरा रोशनाई की जाती है पूरा लाइट पानी साफ़ सुथरा ये पूरा इंतज़ाम किया जाता है सोलापुर शहर के जो जो हमारे यहाँ पर बड़े बुज़ुर्ग जिनकी मैयत हुई है उनके मैयत पर अपने अपने रिश्तेदार दुआ करने के लिए यहाँ पर बड़े पैमाने पर कल यहाँ पर शामिल होने के लिए आते हैं और दुआ करते हैं तो तकरीबन इन शत्तर से अस्सी हज़ार लोग इस मौके पर यहाँ पर कल जुमेरात के दिन आते हैं तो सोलापुर शहर के तमाम यहाँ पर जो मुस्लिम कब्रस्तान में मुस्लिम जड़े साहब कब्रस्तान में आने वाले तमाम भाइयों से हम अपील करते हैं घर से निकलते वक्त दरुद शरीफ पड़े कोई भी मोटरसाइकिल पर टिबल शीट ना आए सोलापुर शहर में कायदा व स्वास्थ्य का सवाल पैदा नहीं होना चाहिए इसलिए आप अच्छी तरह से सोच समझकर रास्ते से किसी को अपना धक्का नहीं पहुंचना अपने वजह से किसी को तकलीफ नहीं होना ऐसा मैं उम्मीद करता हूं और तमाम लोग कल बड़े पैमाने पर आकर अपने लोगों के लिए दुआएं करें और शब बारात के लिए शबे बारात में भारत देश महाराष्ट्र राज्य और सोलापुर शहर और जिले के अमन के लिए बड़े पैमाने पर दुआ करें ऐसा मैं तमाम लोगों से अपील करता हूं और आपके स्वागत के लिए हम हमेशा के तरह इस साल भी यहां पर जड़े साहब मुस्लिम कब्रस्तान में बैठे हुए हैं हैं हमारे साथ हमारे ट्रस्ट के अध्यक्ष जो है बाबा मिस्त्री है हमारे सगरी साहब है अब्दुल सत्तार है रियाज भाई नायकवाड़े है सलीम नदाब है और भी हमारे साथी हैं आप तमाम सोलापुर शहर के लोगों के लिए हम आपके खिदमत में यहाँ पर हाजिर हैं तो आप आएँ यहाँ पूरा वजू खाने का इंतज़ाम है पीने का पानी का इंतज़ाम है और पूरे लाइट की रोशनाई की है ताकि कोई भी कबर पे जाते समय उनको कोई तकलीफ ना हो कोई भी अंधेरी के महसूस ना हो और रास्ते भी बिल्कुल अच्छे बनाए गए हैं तमाम पूरे झाड़े जहाँ पर पड़े थे पूरे निकाल कर फेंक दिए रास्ते पूरे साफ़ सफ़ाई करें तो तमाम सोलापुर शहर हम अपील करते हैं कल शबे बरात जुमेरा 13 तेरह तारीख को हर साल के मुताबिक शाह शौकत के साथ यहाँ पर होगी तो आप बर करम बिल्कुल खामोशी और अदब के साथ यहाँ पर दरुस् शरीफ पढ़ते हुए आएँ और यहाँ का होने के बाद दुआ से घर जाते वक्त भी कोई भी टिबल चीट चौबल चीट ये जाना नहीं चाहिए और सोलापुर शहर के अमन सोलापुर शहर और जिले के अमन को याद रखते हुए अपना काम करें ऐसा मैं अपील करता हूं जय हिंद जय मा तरकीला शबे बरात हा एक रात बन लोग प्रार्थना करता मस्जिदी में नमाज कर अपना प्रार्थना कर साठ स सत्तर हजार लोकं कब्रस्तानला येऊन दर्शन करतात दरोशरी पडतात जे काही पुरखांमचे मये झाल्यात त्यांच्या चांगल्यासाठी दुवा मागत मागतात दुवा मागून जे देशामध्ये चाललं आहे शांतता राहावं द्या म्हणून सर्व शांतता चांगली राहा म्हणून इथं येऊन प्रत्येक मुस्लिम धर्माचे लोक आणि इथं दुआ मागतात दुआ मागून आपल्या आपल्या घरी परत जातात अजून मस्जिदीमध्ये रात्रभर बसून प्रार्थना करतात ही कब्रस्तानमध्ये गेल्या हे ब्रिटिश काळीन कब्रस्तान आहे या ठिकाणी स्वच्छतासुद्धा आम्ही सगळ्यात त्यांनी आमचे एम डी सी एक सेक्रेटरी आहेत मी आहे आमचे सत्तारभाई आहेत सगळी सगळे आहेत सगळे आमचे ग्रुप आहेत जाकीर नायकवाडी आहेत सलीम राब आहेत हे सगळ्या मेंबर्स आहेत तिथे सेवा समिती म्हणून आम्ही काम करतो इथं आमची एकच उद्देश आहे की इथलं स्वच्छता राहायला पाहिजेल येणाऱ्या महिन्यातचा विटंबना होऊ नये चांगल्या पद्धतीने तिथे दफून ह्या उद्देशाने ते काम करतात दरवर्षी हे मोठी रात असते इथं आता उद्या येणारे ह हजारो नागरिकांसाठी लाईटची व्यवस्था केली इथं लाईट लाईटची व्यवस्था केली पाण्याची व्यवस्था केली सगळेच ठिकाणी चांगली व्यवस्था आहेत जेणेकरून येणाऱ्या नागरिकांना श्रद्धालूंना कुठलाही त्रास होऊ नये हे उद्देश या ठिकाणी मी पार पडत आहे अजून मी लोकांना आवाहन करतो की आपण आपल्या या इथं वाहनच्या ठिकाणी वाहन, वाहन लावावा आतून दर्शन करून लवकर लवकर जावा कायदा आणि सुविस्ता चांगल्या ठेवण्यासाठी आपण सर्वांना मदत करा बंधुप्रेम न्यूज चॅनलला लाईक सबस्क्राईब व बेलायकॉन दाबायला विसरू नका धन्यवाद